Drop it. टेक्निकल सब्जेक्ट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसकी साइड में गई बेल आइकन को भी क्लिक करें। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल सब्जेक्ट। आज अनबॉक्सिंग होने वाली है इस लैपटॉप की स्क्रीन की। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। हैप्पी जन्माष्टमी की। तो चलो अब इसको अनबॉक्स करके देखते हैं क्या है अंदर। अमेजोन से मंगाया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, वहाँ से आप जाके बाय कर सकते हैं। ये रही हमारी कीबोर्ड की स्किन। पीछे इसकी प्राइस पे दी नहीं है, 350 में मंगाया था। आप भी मंगा सकते हैं, अभी अमेज़न में सेल चल रहा है। तो ये रहा हमारा कीबोर्ड का स्किन। ये रही स्किन। तो चलिए अब इसे हम लैपटॉप में अप्लाई कर। चलिए तो ये आ गया लैपटॉप हमारा। इसको अप्लाई करके देख लेते हैं। तो पहले पूछ लो माइक्रोफैब्रिक क्लॉथ से और लगा लो। तो ये कंप्लीट आ गई और ये नीचे लाइट्स ऑन है जो ऊपर नहीं दिख रही। तो आप पूरा रबर का बना हुआ है, आप जब चाहे इसे निकाल सकते हैं और कीबोर्ड की स्क्रीन की तरह आप इसको यूज भी कर सकते हैं। तो चलो आज की वीडियो यही हम खत्म करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। तो दोस्तों मेरे YouTube चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। और आपकी कोई भी बात हमें कमेंट बॉक्स में लिखना। ओके तो दोस्तों चलिए बाय। Drop it.